ओम नमो बुद्धाय। अगर आपका इम्यून पावर बहुत ज्यादा वीक है ना, आपको खांसी जुकाम बहुत ज्यादा आती है, तो आज का अभ्यास आपके लिए एक बहुत ही आसान अभ्यास है। इस अभ्यास को करने के लिए सबसे पहले पैरों के बीच में कंधे की बराबर दूरी बनाइए। ठीक है, फिर दोनों हाथ सामने लाइए। राइट हैंड थोड़ा सा अप होगा, लेफ्ट हैंड थोड़ा सा नीचे होगा, है ना, डाउन होगा, हथेलियां जमीन की तरफ। अब क्या करना है, एक्सेल करते हुए दोनों हाथों को ट्विस्ट करना है। राइट हैंड को लेफ्ट हैंड साइड के पास लेके आना है, स्केपुला को टच करना है। लेफ्ट हैंड को राइट हैंड साइड लेके जाना है, राइट स्केपुला को टच करना है। इस प्रकार ये अभ्यास करना कैसे है, जैसे ये मेरा इस पोजीशन में है, स्टार्टिंग पोजीशन। एक्सेल करते हुए बैक, इनहेल करते हुए फ्रंट। तो चलिए करते हैं। इस अभ्यास को करने के बाद होगा क्या कि हमारे थाइमस ग्लैंड जो स्टेर्नल नोच के नीचे है, थाइमस ग्लैंड के ऊपर दबाव बनेगा, तो वहां पे ब्लड सर्कुलेशन तेज हो जाएगा, जिसकी वजह से हमारी इम्यून पावर बूस्ट होने लगेगी। अगर हमारी इम्यून पावर वीक होती है तो हमें खांसी जुकाम ठंड ज्यादा लगती है। तो अगर हमने इसका अभ्यास किया तो हम स्ट्रांग होंगे, हमारी बॉडी स्ट्रांग होगी, हमें खांसी जुकाम ठंड, है ना, इस तरह की समस्या हमें नहीं होगी। तो हम सबको इसका अभ्यास करना चाहिए। धन्यवाद।